दोस्तों यह बंदी जो इस पत्थर पर 3D में आर्ट बनाएगी, इसे देखकर शायद अच्छे अच्छे लोगों का छूने लगे। कहने का मतलब है जो सोच रहे हैं आप वह नहीं छुएगा बल्कि पसीना छूने लगेगा। मैं ऐसा बात क्यों कह रहा हूं? एक्चुअली में दोस्तों कुछ लोगों ने इसको चैलेंज दिया है कि अगर तुम्हारे में थोड़ा भी शर्म नाम की चीज नहीं है तो कुछ तुम बनाकर दिखाओ। तो दोस्तों ये कौन सा आर्ट बनाएगा? देखने से पहले अगर आप लोग अपने माता पिता से 1% भी प्यार करते हैं, इस वीडियो को एक लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर नहीं करते हैं तो मत कीजिए। यह मेंढक और तितलियां को खाते हुए आर्ट बनाती है।